अस्सलाम वालेकुम जी। तो कैसे हैं आप सब। आज की एक और डिश लेकर हाज़िर हुई हूँ मैं अपने चैनल पे। सबसे पहले मैंने तेल को गर्म कर दिया और बीच में थोड़ी सी मैंने चर्बी ऐड की ताकि वो भी घुल जाए। और निहारी का मीट आपको पता है बिल्कुल साफ़ होता है, और ये जो आपको ज़रा ज़रा चर्बी नज़र आ रही है ये कुकर में बिल्कुल अलग हो जाएगी। क्या करें, बच्चे आजकल गोश्त नहीं खाते, तरह तरह से उनको थोड़ा सा बना कर देना पड़ता है। निहारी का ये होता है कि निहारी की जो बोटी होती है ना वो इंतहाई सॉफ़्ट हो जाती है। आपको रेसिपी में नज़र आ रहा होगा कि इस रेसिपी के अंदर कोई टमाटर या प्याज वगैरह को ब्राउन नहीं करना होता है, सिर्फ आपने गोश्त में तेल को ब्राउन कर लिया बस। अब बाकी मैंने पैकेट का मसाला और नमक ऐड कर लिया, इसको मैंने अच्छे से भूनना है तेल जब तक मेरा अलग हो जाएगा। जी, तो रेसिपी तो साथ साथ चलती रहेगी। खैर, आप लोग मुझे बताएं कि आप लोगों ने अब तक कितनी डिशेस ट्राई कर ली हैं। गर्मी बहुत ज़्यादा है तो ज़्यादा किचन में खड़ा भी नहीं हुआ जाता। अच्छा जी, तो ये देखें मैंने भून लिया था सही से, और इसके अंदर मैंने पानी डाल दिया तकरीबन इतना कि गोश्त गल जाए। अब करना ये है कि जितना भी तेल है ना वो सारा ऊपर आ जाएगा, और इस स्टेज पे आपने तेल उतार लेना है, ठीक है। क्योंकि जब इसके अंदर आटा मिक्स हो जाएगा फिर तो कोई जमिया ही नहीं जो इसमें से तेल निकाल सके। ठीक है जी, ये मैंने सारा तेल अलग कर लिया है ऊपर का। और अब मैं इसकी लिड, एक जो हाफ़ प्याज होती है ना वो बस मैंने ऐसे साबुत बीच में रख देनी है, ठीक है। कोई कटिंग शटिंग कोई कुछ नहीं करनी। अच्छा जी, ये मैंने लिड लगा ली थी। कुकर बंद करा और जब कुकर खोला तो आप देख सकते हैं बोटी की कंडीशन अच्छे से ये गल चुकी है। अब मैंने तकरीबन हाफ़ कप है ये मेरा आटे का, मैंने इसमें ज़रा ज़रा करके पानी ताकि मिक्स किया ताकि इसमें कोई लम्स ना बन सकें, और ये एक पेस्ट सा तैयार हो जाएगा। तो देख सकते हैं, आपको नज़र आ रहा होगा मैंने क्वांटिटी कम कम करके ना फिर मैंने सारा आटा डाल दिया। अच्छा जी, तो इसको शामिल करने के बाद 7 चम्मच हिलाना है और इसको थोड़ी देर ढक कर हमने रख देना ताकि जो आटे का कच्चा पन है ना वो हो जाए। अच्छा जी, तो गार्निशिंग के लिए ना मेरी मिर्चें भी ख़त्म हो गई थी, मेरा अदरक भी ख़राब हो गया था, तो आपको बस लुक तो नज़र आ रही होगी। अब ये जो आपको तेल नज़र आ रहा है ना, ये वो तेल है जो यानी कि मैंने जो साइड पे रखा था ना वो मैं आपको लास्ट में शो करवाऊँगी। जिस प्लेट के अंदर कितनी प्यारी जो तरी आई है ना वो उसी तेल की वजह से आई है, ठीक है। तो वो आप लास्ट में ऐड करें तो बहुत, जब सर्व करने लगे तो बहुत अच्छी लुक आएगी। वॉइस ओवर मेरी ख़राब करने में बच्चों का बुरा हाथ होता है, मैं जहाँ मर्ज़ी जाके वॉइस ओवर करूँ ये शोर लाज़िम डालते हैं। खैर, इसको आप इग्नोर करें वॉइस ओवर को, और आप निहारी की लुक चेक करें। सो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आपको ये मेरी प्यारी सी डिश, और टेस्ट के लिहाज से भी बहुत ऑसम थी, बहुत मज़े की थी। इंशाल्लाह जितनी गार्निशिंग का सामान था मैंने डाल दिया और मिर्चें तो मेरी नीचे डूब गई। अल्लाह हाफ़िज़, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए।